मी करुणा धनंजय मुंडे परली विधानसभे की सगळी जनताशी माझी हात जोडून कडकडीची विनंती आहे की धनंजय मुंडेला मतदान करू नका क्योंकि सगळ्यांना माहिती आहे की धनंजय मुंडेंनी आपली सत्ताचा गैरवापर किती केलेला आहे ब शिवराज बांगर बबन गिट्टे गीता मुंडे प्रकाश मुंडे अनकिन दादा साहेब मुंडे मी स्वतः बाइको ज्यादा पर्ली मधे मला माला माझी गाड़ी मध्ये मी रिवॉल्वर होती त्या पुलिस वालों से उसने मुझे पिटवाया भी था ये बात मैंने अभी तक किसी को नहीं बताई थी मैं यही दिन का इंतजार कर रही थी धनंजय मुंडे भले ही मेरा पति है तो क्या हुआ पर आप जनता को एक बात ध्यान रखनी चाहिए आज हम अपने घर में नौकर भी रखते हैं ना तो बहुत सोच समझ के और देख के रखते हैं कि किसको रख रहे हैं। कोई चोर उठाए गिरा बलात्कार ही नहीं होना चाहिए और धनंजय मुंडे ने धनंजय मुंडे के ऊपर बलात्कार का भी आरोप है बैंक वैद्यनाथ बैंक सुधगिरनी मिल ऐसे कई सारे केसेस पच्चीस पच्चीस तीस तीस कई सारे मर्डर केसेस ऐसे बहुत सारे इल्जाम है और ऐसे लोगों को अपने शहर का आमदार बनाना सत्ता में रखना ये पर है कई सारे लोगों पे दंडपशाही हुकुमशाही जमीने खींचना यहाँ तक कि वो राजश्री के पिताजी ने भी कोल्हापुर में जो सांगली में जमीने खाई हुई है परली से लेके सांगली तक पूरा इनके खानदान का काम है लोगों की जमीने खाना ये करना और वो पैसा जनता का पूरा किसपे लुटाना लुटाना तो प्राजक्ता माली स्वतिका शिरोडकर ऐसी सब मोनिका लता टेपी ऐसी सब लड़कियों पे पैसे लुटाना आप देख सकते हैं इन सब लड़कियों के जिन जिन के मैंने नाम लिए इनके कॉल रिकॉर्ड निकलवाई आप लोग मैं आज तक बहुत सहन करा मैंने बहुत धनंजय मुंडे को बनाने वाली मैं थी पर आज धनंजय मुंडे ने मेरा क्या हाल करा मेरे बच्चों का क्या हाल करा और आज खुद बंबई यहाँ पे से जीत के जाते हैं बीड़ और परली से जीत के जाते हैं ये लोग और बम्बई में ऐश और आराम की जिंदगी करते हैं इनके गुंडो के लिए भी ओबेराय होटल पूरा फुल बुक रहता है पर आज भीड़ में परली में लोगों के लिए सड़क नहीं नालियां नहीं रस्ते नहीं कुछ भी नहीं है जनता के लिए इसलिए ऐसे लोगों को मत चिताइए मैं हाथ जोड़ के पैर पड़ के विनती करती हूँ तीन तीन बार मुझे जेल में डाला हेरवाड़ा जैसे जेल में मुझे पैतालीस दिन रखा मंत्री बनने के बाद अरे भगवान से डर भगवान का भी डर नहीं है इनको इतना सत्ता का माज है राष्ट्रवादी पार्टी में सब ऐसे ही भरे पड़े हैं, वहाँ पे देखो तो वो आज नवाब मलिक है नवाब मलिक वहाँ पे खड़ा हुआ है और नवाब मलिक के दामाद के पास से कितने तो हजार कोटी की ड्रग्स निकली थी पर आज एरवाड़ा जेल में मैंने पैतालीस दिन रखे देखा है कि कितनी लड़किया वो ड्रग्स के कारण जेल में पड़ी हुई है पर उनको छुड़वाने वाला कोई नहीं है उनको छुड़वाने वाला कोई नहीं इनको दूर बाहर दूसरे लोग मिल जाते हैं इसलिए ऐसे अन्याय अत्याचारी बड़ी बड़ी पार्टियां मत देखिए मतदान करते टाइम अरे अपक्ष उम्मीदवार भी हैं अच्छे अच्छे लोग भी खड़े हुए हैं छोटी मोटी पार्टियां हैं जिससे अच्छे लोग खड़े होते हैं मेरे जैसे क्रांतिकारी जो कुछ देश के लिए वाकई में करना चाहते हैं पर आप लोग बड़ा पक्ष थोड़े दिन पैसे होटलों में पार्टियां क्या कर रहे हैं हम इसके इसमें क्या कर रहे हैं हम लोग अपने देश को अपने महाराष्ट्र राज्य को जिसके लिए छत्रपति शिवाजी महाराज जी जैसे और बाबा साहेब अम्बेडकर जी जैसे ऐसे अन्ना भाटी जी जैसे इसे कई महापुरुषों ने बलिदान दिया और आज हम क्या कर रहे हैं कि इनको मतदान दे रहे हैं हम क्या बैकग्राउंड है उन पार्टियों का क्या हैं वो है वो लोग कैसे लोग हैं उनकी सत्ता में धनंजय मुंडे जैसे लोग जो अपनी ही बीबी को जेल में डालते हैं, पर उसके ऊपर एक मंत्री एक आमदार आवाज नहीं उठाता है और हम सब चुप रहते हैं सारी पार्टियां चुप रहती है सारे पत्रकार आज तक किसी ने उससे ये नहीं पूछा कि आपने ऐसा क्यों करा थोड़े दिन पहले मेरा मेरा गुंडों ने के खुद मेरा पर्चा करवाया, पर किसी ने ये नहीं पूछा कि ऐसा क्यों करा आपने तो ये सिस्टम के खिलाफ है मैं हाथ जोड़ती हूँ पर लिखी जनता से प्लीज ऐसे राक्षस को जिता के मत दीजिए नहीं तो आपको खून खराबे नकली दारू बेचना और उससे पी के आपके बच्चों के मरने के अलावा आप लोग को कुछ नहीं मिलने वाला इसलिए मैं हाथ जोड़ती हूँ धनंजय मुंडे को मतदान ना करें आपका पूरा पैसा बम्बई में नाचने गाने वालियों के पास जा रहा है और बस और कुछ नहीं मिलने वाला इसके लिए मैं हाथ जोड़ती हूँ पैर पड़ती हूँ इस राक्षस को इस बार इसकी जगह दिखाई है जय हिंद जय महाराष्ट्र मित्रों विषय एक है यानी कड़े भरकट वाला है मित्रांनो विषय आहे संतोष देशमुख यांना न्याय देण्याचा संतोष देशमुख यांचं जे प्रकरण आहे ते लोकांनी जर उचलून धरलं नसतं तर एकंदर अशी परिस्थिती आहे की ते प्रकरण पूर्णपणे दाबण्याची तयारी झाली होती परंतु लोकांच्या जनरेट्यामुळे आता इथपर्यंत प्रकरण आलेलं आहे परंतु यामध्ये अजून बरीच लपवालपी सुरू आहे आणि या लपवालपीचाच एक भाग प्राजक्ता माळी आहे का असा प्रश्न होत आहे हा प्रश्न यामुळे निर्माण होत आहे ज्यावेळेस करुणाताई मुंडे यांनी आक्षेप घेतला होता त्यावेळेस प्राजक्ताताई माळी समोर का नाही आल्या अहो प्राजक्ताताई तुमचा आदर आहे सन्मान आहे परंतु सुरेश धस कसलंही आक्षेपार्ह तुमच्यावर बोललेले नाहीत ते इव्हेंट मॅनेजमेंट पॉलिटिक्सवर बोलत होते आणि तुमचं नावही घेतलं नव्हतं पत्रकारांनी तुमचं नाव त्यांना सांगितलं आणि अशा पद्धतीने केवळ धनंजय मुंडे यांचं पॉलिटिक्स कसं आहे राजकारण कसं आहे आणि याबद्दल ते सांगत होते आणि असं असताना तुम्हाला याबाबत मध्ये पडण्याची गरज नव्हती अहो त्या संतोष देशमुख प्रकरणाबद्दल त्या कुटुंबाबद्दल तुम्ही साधा एक ब्र शब्दही काढत नाही न्यायाबद्दल काढत नाहीत मणिपूरबद्दल काढत नाहीत ज्या खेळाडूंना मोदी सरकारने वाईट वागणूक दिली त्याबद्दल बोलत नाहीत त्या महिला खेळाडूंनी कुस्तीपटूंनी देशाची मान उंचवली संपूर्ण जगामध्ये दे देशाची मान उंचवण्याचं काम केलं त्यांच्यावर अशा पद्धतीने त्यांचं शोषण झालं लैंगिक शोषण झालं त्याबद्दल तुम्ही कधी ब्र शब्द काढला नाही मणिपूरमध्ये काय होत आहे हे ह्याची कल्पना अगदी माणूस काय जनावर सुद्धा करणार नाही त्याबद्दल तुम्ही बोलत नाहीत आणि इथं मात्र तुमच्यावर न बोलताही आणि ज्या वेळेस करून आता बोलल्या त्यावेळेस तुम्ही बोलला नाहीत म्हणजे बीडमधील जो खरा प्रश्न आहे त्यावरून लक्ष डायव्हर्ट करण्यासाठी तुम्ही आला आहात का असा प्रश्न बीडची जनता विचारत आहे शेवटी तुमचासुद्धा सन्मान आहे रामकृष्ण जय जगद्गुरू जय शिवराय जय भीम